أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها حضرات گرامی آداب و حقوق کے سیریز میں آج ہم لوگ معلوم کریں گے کہ نفس کے آداب و حقوق کیا ہے۔ سب سے پہلے ہم یہ سمجھیں کہ نفس کیا ہے۔ نفس ایک خفیف مادہ ہے، اللہ نے انسان کے اندر یہ رکھا ہے، یہ نفس۔ نفس انسان کے اندر تین طرح کے پائے جاتے ہیں۔ ایک نفس، نفس امارہ، جس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں کیا ہے، اور کل ہم نے جو پارہ سماعت کیے اس پارے میں پہلا جملہ یہی ہے، اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ۔ نفس امارہ یہ برائی کا حکم دیتا ہے، ہر وقت اس کا کام ہے انسان کو برائی کی طرف آمادہ کرنا۔ دوسرا نفس ہے نفس لوامہ، جب انسان کوئی برائی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، تو اس کا یہ نفس اس کو برا بھلا کہتا ہے، ملامت کرتا ہے، تو نے یہ کام اچھا نہیں کیا۔ اور اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ قیامہ میں کیا ہے، نفس لوامہ کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ۔ نفس امارہ اگر انسان کو سو بار برائی کا حکم دے، گناہوں پر ابھارے، تو نفس لوامہ کم از کم ایک بار ضرور اس کو کہے گا کہ تو جو کر رہا ہے یہ کیا ہے، یہ غلط ہے، ایک بار تو ضرور کہے گا انسان کو۔ اسی کو کبھی انسان کے ضمیر کہا جاتا ہے کہ آپ نے ضمیر نے گوارا کیا ہے، آپ کے ضمیر نے روکا نہیں ہے، ضمیر نے کہا نہیں، اس کو کہا جاتا ہے۔ تیسرا نفس ہے نفس مطمئنہ، نفس مطمئنہ، اس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے سورۃ الفجر میں کیا ہے، آخری آیت میں اللہ نے فرمایا، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئنہ، تو نے زندگی بھر بہت تکلیف اٹھائی، یہ پریشانی جھیلی ہے، اب تو اللہ کی مرضی اور اللہ کی جنت کی طرف داخل ہو جا، اللہ کے نیکوکار بندوں کے ساتھ چلے جا۔ یہ نفس مطمئنہ سب سے اچھا، سب سے بہتر نفس ہوتا ہے۔ اب انسان کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے تو اس کے اندر یہ تینوں نفس رکھا ہے، اور یہی اس کے لیے آزمائش ہے، یہی آزمائش ہے۔ ہماری ساری زندگی کا خلاصہ یہی ہے کہ ہم نفس امارہ سے فائٹ کر کے، مقابلہ کر کے، نفس امارہ کی تربیت کر کے، اس کا تزکیہ کر کے، اس کو پاک صاف کر کے، ہمارے نفس کے نفس لوامہ کی بات کو سن کے نفس مطمئنہ بنائے۔ اور جو انسان اپنے نفوس کو نفس مطمئنہ بنانے میں کامیاب ہو گیا وہ جنتی ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ،
تو بھی راضی رب بھی راضی فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. حضرین فرشتوں کو اللہ نے پیدا کیا وہ خیر محض ہے, وہ ہمیشہ نیکیوں کا کام ہی کرتے ہیں, گناہ ان کی فطرت میں ان کے نفس میں نہیں ہے, گناہ ان کی طبیعت میں نہیں ہے. شیطان کو اللہ نے پیدا فرمایا تو شیاطین یہ شر محض ہے, شر محض ہے, یعنی شیاطین کی فطرت میں خیر ہے ہی نہیں, ہمیشہ گناہ کرنا شر غلط کام کرنا ہے. ان دونوں کے بیچ میں اللہ نے ایک مخلوق بنایا ہے اور وہ ہے انسان, جن کے اندر خیر بھی ہے شر بھی ہے, خیر بھی ہے شر بھی ہے. فرشتوں کے اندر خیر ہی خیر ہے, شیاطین کے اندر شر ہی شر ہے. انسان کو پیدا کرنے کے بعد اللہ نے ان دونوں کے بیچ میں ان کے بارے میں کہا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, نفس کی قسم, اللہ نے اس کی قسم کھائی ہے, وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا, اور قسم ہے اس ذات کی جس نے اس کو برابر کیا, بنایا, درست کیا. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا, اور اس نفس کے اندر اللہ تعالیٰ نے دونوں باتیں ڈال دی ہیں, ایک تو اس کے اندر فجورہ فسق و فجور گناہ کے مادہ بھی ہیں, وہ تقویٰ ہیں اور تقویٰ اور پرہیزگاری کا مادہ بھی ہیں. اب انسان کے لیے آزمائش ہی ہے, ہمیں کیا کرنا ہے. قد افلح من زکاہا, جس نے اس نفس کو پاک صاف کیا, نفس کو پاک صاف کر دیا, اس کو پاک کیا, اس کی اصلاح کیا, اس کی تربیت کیا, اس کا تزکیہ کیا, اس کی تطہیر کیا, قد افلح, وہ کامیاب ہو گیا. وقد خاب من دساہا, اور جس نے اس نفس کی ہر بات سن لی, نفس امارہ نے کہا یہ کرو وہ کر لیا, وہ کرو وہ کر لیا, تو وہ ناکام و نامراد ہو گیا, کامیاب نہیں ہو سکتا ہے. اب یہی ہماری زندگی کا خلاصہ ہے, اللہ نے ہمیں دنیا میں بھیجا ہے اپنے نفس امارہ کو مار کے فائٹ کر کے, تم اس کو کیسے نفس مطمئنہ بنا سکتے ہو. اور آج آئیے ابھی میں آپ کے سامنے مختصراً بتاؤں کہ ہمارے نفس امارہ کے کیا کیا شر ہیں اور ان کو کیسے کچل کے, اس کو ختم کر کے, مار کے اس کو کیسے مطمئنہ بنا سکتے ہیں. حاضرین عربی زبان میں کہا جاتا ہے, عربی زبان کا ایک مشہور مقولہ بھی ہے, کہا جاتا ہے کہ دیکھو اعدا عدوک بین جنبک, تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارے پہلو میں ہے, تمہارا سب سے بڑا دشمن تمہارے پہلو میں ہے, یعنی ہمارے پہلو میں یہی ہے ہمارا نفس, یہ ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے. اور یاد رکھیے جس نے اس دشمن کے ساتھ فائٹ کر لیا وہی کامیاب ہے, وہی کامیاب ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے دعاؤں میں نفس کے شر سے پناہ مانگتے تھے, ہمارے نفس میں جو شر ہے اس سے پناہ مانگتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر خطبے میں ومن شرور انفسنا, ہمارے نفس کے شروں سے اللہ تعالی, شر سے اللہ تو ہماری حفاظت فرما. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلح لی شانی کلہ ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین, کہا کہ اللہ تعالی ہمارے نفس کے حوالے تو پل بھر کے لیے مت کیا کر, اگر اتنے کے لیے نفس کے حوالے کر دیا ہم تو برباد ہو گیا ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بارہا یہ دعا کرتے تھے اعوذ من شر نفسی, اے اللہ میں اپنے نفس کے شر سے پناہ چاہتا ہوں. حاضرین اس لیے کہ آپ نے کبھی غور و فکر کیا کہ شیطان نے کیا کیا تھا, ابلیس نے شرک کیا, کون سا وہ شرک کیا, شرک نہیں کیا تھا ابلیس نے, بدعت و خرافات انجام دیا نہیں, ابلیس نے کیا کیا اپنے نفس کی پیروی کی, اپنے نفس کے شر میں مبتلا ہوا سو برباد ہو گیا. یاد رکھو اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار یہ کہا کرتے تھے اپنے نفس کے شر سے تم پناہ مانگا کرو, اس لیے کہ جو انسان اس کے شر سے بچ گیا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, نفس کو نفسانی خواہشات سے روکا وہی کامیاب ہوا اور رب کے پاس اس کے لیے فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, جنت اس کا ٹھکانہ ہے. حاضرین ہمارے نفس کے جو شر ہیں برائیاں ہیں
क्या क्या है हम मालूम करते हैं मुख्तसरन, फिर इनसे बचेंगे कैसे वो भी मालूम करेंगे, ताकि इस नफ्स की तरबियत हो, इस नफ्स का अदब का ख्याल रखा जाए, इसके आदाब और हुकूक हम पहचाने। क्योंकि ये बहुत अहम चीज है कि हम दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हैं, इस नफ्स को पाक साफ करो, और इसी को तज़किया ये नफ्स भी कहा जाता है। हमारे इस नफ्स में ख्वाहिशात बहुत हैं, नफ्स के अरमान ख्वाहिशात आरज़ूएं बहुत हैं, हजार ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, हजार ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा फिर भी कम निकले। हाँ, सामान 100 बरस का है, एक पल की खबर नहीं है। हम सामान 100 बरस का तैयार करते हैं, हमें एक पल की खबर नहीं है, एक तरफ सलाम फेर के दूसरी तरफ फेरने का मौका मिलेगा कि नहीं, सजदा करके उसमें उठ पाएंगे कि नहीं। सामान 100 बरस का है, नफ्स के इस शर को हमें कुचलना है। इस्लाम ये कहता है कि देखो, नफ्स के अरमानों को मुकम्मल तरीके से खत्म करना ये रहबानियत है, ये रहबानियत है। ये दूसरे मजाहिब के पास है कि नफ्स के सारे अरमानों को खत्म करो, इस्लाम ये नहीं कहता है। इस्लाम ये कहता है कि तुम अपने अरमानों को जायज रुख दो, गलत को खत्म करके नफ्स मुतमाइन्ना बनाओ, जो जायज है उसके करने में कोई हर्ज नहीं है। अल्लाह ने सूरह आल इमरान में फरमाया, زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَاللَّهُ عِنْدَهُ حُسْنُ الْمَآبِ। कि इस नफ्स में बहुत सारी चीजों की मोहब्बत डाल दी गई है। زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ, औरतों की मोहब्बत है, औलाद की मोहब्बत है, दौलत की मोहब्बत है, और ये सब चीजें इंसान को चाहिए भी, इनकी मोहब्बत गलत नहीं है, लेकिन इनकी मोहब्बत में आगे बढ़ जाए, गुलू कर दें, अल्लाह को रसूल को आखिरत को दीन को भुला दें, ईमान का सौदा कर बैठें, तब जाकर याद रखो तुम नफ्स के फितने में मुब्तला हो चुके हो। हाजरीन, इसीलिए नफ्स के हर अरमान को जो पूरा कर लिया वो कल कयामत के मैदान में कामयाब नहीं हो सकता है। इसीलिए कहा कि देखो, ये दुनिया मोमिन के लिए कैदखाना है, दुनिया मोमिन के लिए कैदखाना है, तुम अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकते हो, यहां तो रब की मर्जी चलेगी। मन मानी जिंदगी नहीं, मन चाही जिंदगी नहीं, रब शाही जिंदगी गुजारो, रब चाही जिंदगी गुजारो तो हम कामयाब हो सकते हैं। मन मानी, मन में जो आया सब कुछ हमने कर गुजरा है, तो याद रखो कामयाब नहीं हो सकते हैं। अगर हम हमारी मर्जी को रब की मर्जी के मुताबिक बना दिए, जब से मेरी मर्जी हुई गुम अल्लाह तेरी मर्जी में, जब से मेरी मर्जी हुई गुम अल्लाह तेरी मर्जी में, मौत में भी हमने पाए जिंदगी के मजे। हाँ, तो ये जिंदगी के मजे चाहते हो, अपने इन अरमानों को अल्लाह के ताबे बनाओ। वरना सूरह अहकाफ की आयत नंबर 40 पर 6 में अल्लाह ने फरमाया, काफिरों के ताल्लुक से जिन्होंने दुनिया में हर अरमान को पूरा कर लिया, कोई रोक ठोक नहीं है, जो चाहे करो, ये जो दुनिया तुम्हारे लिए जन्नत की तरह है, आखिरत में जन्नत चाहिए, यहां पर रोक ठोक की जिंदगी गुजारो, यहां सब अरमान पूरे कर चुके हो ना, कहा जाएगा वयौमा युअरदुल लदीना कफरू अलन नार। याद करो उस दिन जिस दिन काफिरों को आग में पेश किया जाएगा और उनसे कहा जाएगा, अज़हबतुम तय्यिबातिकुम फी हयातिकुम अद्दुनिया, दुनिया में तुमने हर चीज को पूरा कर लिया, हर अरमान ख्वाहिश को तुमने पूरा कर लिया, वस्तमतअतुम बिहा, और वहां पर तुमने हर फायदा उठा लिया है, अब यहां फलयौमा तुजज़ौना अज़ाबल हून, आज तुम्हें रुस्वाकुन अज़ाब का बदला दिया जाएगा, बिमा कुंतुम तस्तकबिरून फिल अर्ध बिगैर हक, बिला वजह जमीन में जो इतराते थे, व बिमा कुंतुम तफसुकून, और जो फिस्क फुजूर तुम दुनिया में किया करते थे। हाजरीन, नफ्स के अरमानों को कंट्रोल करने की जरूरत है, ये नफ्स का बहुत बड़ा शर है। दूसरा शर नफ्स का है कि हमारा ये नफ्स बड़ा हरीस है, हिर्स लालच इसके पास बहुत है, लालच बुरी बला। हमारे इस नफ्स के इस लालच और हिर्स को कंट्रोल करना है, हमें दौलत और चाहिए, बंगला और चाहिए, कार और चाहिए, फला और अल्हाकुमुत्तकातुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर,
और कसरत कसरत कसरत, इसके धुन ने तुमको बर्बाद करके रख दिया, बर्बाद करके रख दिया। जायज तरीके से कमाओ, कोशिश करो, मेहनत करो, अंथक कोशिश करो, लेकिन ऐसा ना हो कि सारी जिंदगी का मकसद ही वही हो जाए। तो हमें चाहिए कि इसमें भी थोड़ा कंट्रोल करें। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, लौ कान लिबने आदम वादियान मिन ज़हब, अगर आदम की औलाद को सोने के दो वादियां मिल जाए, लब तगा थालिसा, तीसरे की तमन्ना करेगा, और ये खत्म होने वाला नहीं है। इसीलिए नबी ने फरमाया, से मुस्लिम की हदीस है, उन्दुरू इला मन हुआ असफला मिनकुम वला तंदुरू इला मन हुआ आला मिनकुम, अपने से ऊपर वालों को मत देखो, अपने से नीचे वाले को देखो। अल्लाह ने इसके मुकाबले में मुझे अच्छा रखा है, अल्लाह तेरा शुक्र है। ऊपर वालों को देखोगे, अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री और नाकदरी करोगे, हाँ इसे इतना मिला मुझे नहीं मिला, और चाहिए अल्लाह, और दे और दे और के धुन में इंसान परेशान रहता है। इसको कंट्रोल करना है, और इसको कंट्रोल करने के लिए नफ्स में हमें चाहिए इस शर्त को दबाने के लिए कनाअत पसंदी आए, कनाअत पसंदी होनी चाहिए। मेहनत कोशिश जुस्तजो के बाद जो मिले उस पर सेटिस्फाइड हो जाए, कनाअत जिसको आ जाए वो कामयाब है। सही मुस्लिम की हदीस से नबी ने फरमाया, कद अफलह मन अस्लमा व रुज़िका कफाफा, वो आदमी कामयाब हो गया जो मुसलमान बन गया, और रुज़िका कफाफा, अपने कफाफ भर की रोजी उसको मिल गई जरूरत के मुताबिक, वकन्नाहु अल्लाहु बिमा आता, और अल्लाह ने जो कुछ दिया उस पे वो कनाअत इख्तियार कर लिया है, वो इंसान कामयाब है। हाजरीन, नफ्स के शर में से एक और शर है, हमारा ये नफ्स इंतकाम का जज्बा रखता है, हमारे नफ्स में इंतकाम का जज्बा होता है। किसी ने कुछ किया, अब कब मैं इंतकाम लूं, कब लूं, कब लूं, कब लूं, इसी आग में जलते रहता हूं, जलते रहता हूं। आप अपने नफ्स को मुतमाइन करना चाहते हैं, इसको मुतमाइन करना चाहते हैं, इस आग में पानी डालो, और ये आग पानी डालने के लिए क्या करो, छोड़ दो, अल्लाह के हवाले कर दो, इंतकाम का जज्बा नहीं रखें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो इंसान इंतकाम लेने के हक में है, हक में है, और उसको मौका भी मिला है, इंतकाम ले सकता है, फिर भी वो अल्लाह के वास्ते माफ कर दिया, छोड़ दिया है, अल्लाह ताला कल कयामत के मैदान में उसको बेहतरीन इज्जत अता फरमाएगा और उसकी तकरीम करेगा, अल्लाह उसकी इज्जत में इतना इजाफा करेगा वो सोच भी नहीं सकता है। और इसीलिए अल्लाह ने फरमाया, वला मन सबरा व गफर इन ذلك من عزم الامور, लेकिन जो सबर कर लें और माफ कर दें, ये बहुत बड़े जिगर गुर्दे की बात है। हाँ, गलती करने वाला छोटा होता है, माफ करने वाला बड़ा होता है, माफ करने वाला बड़ा होता है। याद रखो, हमें चाहिए कि इंतकाम का यह जज्बा कब मौका मिले, इसमें हमारा नफ्स परेशान रहता है। इसी से मुतालिक एक चीज है कि हमारा नफ्स हमेशा जीतना चाहता है, हमारा नफ्स हमेशा जीतना चाहता, मैं जीतना। देखो, कभी हार के भी जीतना पड़ता है। सुलह हुदैबिया, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना दब के सुलह किया है ना, दब के सुलह किया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या जिंदगी में ऐसा लगता कि सुलह हुदैबिया इतना दब के सुलह किए, कोई मुसलमान होकर आ जाए उसको वापस करना है, कोई काफिर बन के आ जाए तो हम वापस नहीं करेंगे, ऐसे दब के सुलह किए। लेकिन उसको अल्लाह ने फरमाया, इन्ना फतहना लका फतह मुबीना, ऐ नबी हमने आपको बहुत बड़ी फतह अता फरमाई है। सुलह हुदैबिया ये फतह का आगाज है, याद रखो। तो कभी खामोशी में, कभी गुस्से को पी जाने में, कभी इंतकाम का जज्बा छोड़ देने में, और कभी सबर कर लेने में, और कभी हारने में भी बहुत बड़ी जीत है। एक सॉरी का जुमला, एक सॉरी का लफ्ज बहुत सारे मामलात को खत्म कर देता है, और एक ये लफ्ज, एक बोली सॉरी का ना बोलने से बड़े बड़े मसाइल खड़े होते हैं। हाजरीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऊंटनी थी, आपकी ऊंटनी का नाम है अल कसवा, कभी हारी नहीं, किसी मुकाबले में हारी नहीं है वो। लेकिन एक बार एक बद्दू, एक देहाती आया और कहा कि मेरे ऊंट के साथ मुकाबला करोगे, चलो करते हैं। ऐसा हुआ, अल्लाह के रसूल की ऊंटनी हार गई, और वो देहाती बद्दू का ऊंट जीत गया। हाँ, सबने कहा, अरे कसवा हार गई, कसवा हार गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो,
अल्लाह के सिवा हर एक को कुछ नफ्स को जवाल है, याद रखो। और ये जो हमारा ईगो कि मैं कभी ये नहीं हो सकता, मैं कभी ये नहीं हो सकता, ये नहीं होना चाहिए। जिंदगी के बहुत सारे मराहिल में हमें तनाजुल इख्तियार करना पड़ता है। ये नफ्स हमेशा जीत जीत नहीं, कभी हमें तनाजुल इख्तियार करना है। उसी में इंसान किस नफ्स को मुतमाइन किया जाता है, वरना हमेशा उसकी मर्जी पूरी हो पूरी हो पूरी हो, एक बार ना हो तो तिल मिला जाता है, परेशान होता है। उस वक्त उसको ही इत्मीनान दिलाना कि देखो भाई नहीं, इससे हमें खैर ही है। हमारे इस नफ्स में गुस्सा बहुत है, गुस्सा बहुत है। इसका एक शर यह है कि गुस्से को कंट्रोल कर लेना, इसीलिए नबी ने क्या फरमाया, सबसे बड़ा पहलवान वह है जो अपने गुस्से को कंट्रोल कर ले। ये बोलना बहुत आसान है, लेकिन हमारे और आपके लिए सबके लिए इस पे अमल करके दिखाना बहुत बड़ा मुश्किल काम है। जो कर लिया वो सबसे बड़ा पहलवान है। नबी ने ही फरमाया ना कि जो आदमी कुश्ती में पहलवान को पछाड़ दे वो पहलवान नहीं है, पहलवान वो है जो गुस्से के वक्त में अपने आप को कंट्रोल कर ले। नहंगो अश्तहा वो शेर नर मारा तो क्या मारा, नहंगो अश्तहा वो शेर नर मारा तो क्या मारा। नफ्स हर बड़े मूजी को मारा, नफ्स अम्मारा को घर मारा, बड़े मूजी को मारा सबसे बड़ा नुकसान दे और नुकसान पहुंचाने वाला नफ्स अम्मारा को तूने मारा है, सबसे बड़ा पहलवान तू ही है। हज़रीन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे लोगों के ताल्लुक से फरमाया, मन कदम अल-गायब, जो गुस्से को पी जाए उसको पूरा कर सकता फिर भी नहीं करता है, अल्लाह का रोज़े कयामत में उनको बेहतरीन मेंबर पे बिठा के उनको बेहतरीन हूरों में चॉइस देगा कि हूरों में से किसको चाहे तुम इख्तियार कर लो। हाजरीन, हमारे नफ्स के शर में से आखिरी एक दो बात बताकर खत्म करते हैं। एक शर यह भी है कि हमारे नफ्स हमेशा बड़ाई चाहता है, तारीफ चाहता है। मैं बड़ा, हाँ, तारीफ करना हमेशा, तारीफ तारीफ तारीफ, मेरे काम की तारीफ होना चाहिए। अल्लाह के लिए काम करो, नेकी कर, दरिया में डाल। ये हमारे बड़ों ने जो कहा है ये बिल्कुल सही बात है कि नेकी कर, दरिया में डाल, दुनिया वाले चाहे तारीफ करें ना करें उसको छोड़ दें। और अल्लाह ताला के पास ये दुआ करें, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, क्या दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा अज्अल फी आइनी सगीरा, अल्लाह ताला तू मुझे अपनी निगाह में छोटा करके दिखा, वजअलनी फी आयुनिन नास कबीरा, और लोगों की निगाह में मुझे बड़ा दिखा। लोग बड़ा समझे लेकिन मैं अपने आप को बड़ा ना समझूं। हाँ, अगर कोई आदमी अपने आप को बड़ा समझने लगता है उस दिन से उसके जवाल शुरू होता है, इसलिए कि किबर और गुरूर अल्लाह को बिल्कुल पसंद नहीं है। इसी से शैतान बर्बाद हुआ, शैतान ने नफ्स की इस किबर और गुरूर, आना खैर, मैं इससे बेहतर हूं, यह मामला था। हाजरीन, हमारे नफ्स के शर में से आखिरी एक शर यह है, और भी है, मैं मुख्तसर कर रहा हूं, वो यह है कि हमारे इस नफ्स में यह है कि हम हमेशा चाहते हैं कि भाई मुझे अपना हक मिलना चाहिए। इस दुनिया में हर एक को उसका पूरा पूरा हक नहीं मिलेगा, हो ही नहीं सकता है। इसीलिए अल्लाह ने कहा मौत आना है। मौत क्यों आना है, आप सूरह आल इमरान आयत नंबर 185 पढ़ें, कुल्लु नफ्सिन दाइकतुल मौत, हर नफ्स को मौत आना है। क्यों आना है, वइन्नमा तुवफ्फौना उजूरकुम यौमल कियामा, और तुम्हें तुम्हारे किए धरे का पूरा पूरा बदला मिलेगा कयामत के रोज, यहां नहीं मिल सकता है। कितने बड़े बड़े जालिम और जाबिर जो है दादे ऐश दे रहे हैं, कितने अच्छे भले लोग जो परेशान हाल है, ये दुनिया इसका मेयार नहीं है। इसलिए यहां पर अगर हमें कभी अपना जायज हक ना मिले, परेशान ना हो, छोड़ दें, क्योंकि इसकी वजह से हमारा ये नफ्स परेशान रहता है कि मुझे चाहिए था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, अना ज़ईमुन बि बैतिन फी रबादिल जन्नत, जन्नत के दरमियानी हिस्से में उस आदमी की मैं जमानत देता हूं, लिमन तरकल मिरा वही काना मुहिक्का, जिसने झगड़े को छोड़ दिया, गरचे वो हक पे था फिर भी फितने के लिए फसाद के लिए हक को उसने छोड़ दिया, अपने हक से तनासुल इख्तियार कर लिया, मैं उसके लिए जन्नत की जमानत देता हूं। इसलिए कि इंसान के अंदर हमारे इस नफ्स में एक फितना यह है कि हसद है, कोई जिस्म हसद से खाली नहीं है। मेरे अंदर भी हसद, आपके अंदर भी हसद है। अरबी में मकोला है, मा खला जसद मिन हसद, कोई जिस्म हसद से खाली नहीं है। इसीलिए नियमतों को कंट्रोल करो, जरा छुपाना चाहिए, हर एक के सामने बयान नहीं करना। हमने कल सूरह यूसुफ में मालूम किए कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को जो तकलीफें हुई कि जब उनके वालिद ने कहा कि बेटा ये ख्वाब भाइयों को बयान मत करो, बयान कर दिए, देखो क्या हुआ। तो अब क्या होता है, ये हसद हर एक में है,
ये नफ्स का शर है इसको कंट्रोल करना। कहते हैं हर एक के अंदर है, लेकिन जो इंसान समझदार होता है, दीनदार होता है, निकोकार होता है, वो क्या करता है, इसको कंट्रोल करता है। अल्लाह ने उसके नसीब उसको दिया है, मैं क्यों उस पर जलूं, मैं क्यों हसद करूं। आता है, आता हर एक के अंदर आता है, लेकिन क्या करता है, कहा कि अमल करीम फा युख्फी ही, जो करीम शरीफ है वो उसको दबाता है, नहीं नहीं करना चाहिए। वह अमल लईम फयुब्दी ही, और जो इंसान शरीफ नहीं है वो क्या करता है, उसका रिएक्शन करता है, कभी ना कभी उसका रिएक्शन कर देता है, हसद की आग में जल के भड़ास में आके कुछ ना कुछ कर देता है, कुछ ना कुछ कहता है, कुछ ना कुछ बोल देता है। ये दिल की भड़ास, इसको आप दबा के रखें, और इसी को यहां के लोकल जबान में कहा जाता है कि खुन्नस रखा है, हाँ दिल में मेरे ताल्लुक से खुन्नस रखा है। और बहुत अच्छा लफ्ज है दक्षिणी जबान में, मिनल जिन्नत वन नास में है ना, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, मेरे ख्याल से खन्नास से खुन्नस लिया है, हाँ जो पीछे से वार करता है उस शैतान को कहा जाता है खुन्ना खन्नास। तो याद रखो ये नफ्स का बहुत बड़ा शर है, इस शर से हमें बचना चाहिए। जो इंसान इन सारी बातों को, नफ्स के इन सारे शर को कंट्रोल कर लिया और अपने नफ्स अम्मारा को मुतमइन्ना बना दिया, वही इंसान कामयाब हो गया, वही जन्नत में जाएगा। قد افلح من زكاها يا ايتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضيه مرضيه। अब मैं आखिर में आपको बताता हूं कि हमारी इस नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाने के लिए क्या करना है। इब्ने असाकिर ने सही रिवायत के हवाले से बेहतरीन नबी की एक दुआ नकल की है कि नफ्स मुतमइन्ना किसको कहा जाता है। हमारे अंदर अगर ये चार औसाफ हो तो हमारे नफ्स नफ्स मुतमइन्ना है। اللهم اني اسالك نفسا بك مطمئنه, अल्लाह के रसूल ये दुआ करते थे, अल्लाह मैं तुझसे नफ्स मुतमइन्ना मांगता हूं। हमने कभी मांगा ये दुआ याद करें, اللهم اني اسالك نفسا بك مطمئنه تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك। ये तीन बड़े बड़े इसके औसाफ हैं। हमने अपने नफ्स को ये तीन काम पे आदि कर लिया, हमारा नफ्स नफ्स में मुतमइन्ना हो जाएगा। तुमिनु बिलिकाइक, अल्लाह की मुलाकात की उम्मीद हो, उस पर ईमान हो, एक दिन अल्लाह के सामने जाके मुझे जवाब देना है, अल्लाह से मिलना है। वो तकना हो भी अताइक, और अल्लाह ताला ने जो कुछ दिया उस पर कनात इख्तियार कर लो, ऊपर ना देखो, हिर्स हसद ना करो, हवस में मुब्तला ना हो, लालच, इस सारे का खुलासा है। अरमान आरजुए और जीत हिर्स हस सारे खुलासा जितने शर मैंने बयान किया, ये तकना में सारी बातें सारों का इलाज है, सारों का इलाज है। वह तरदा भी पदाइक, और अल्लाह के फैसले पे राजी हो गया, अल्लाह के फैसला, अल्लाह ने जो फैसला किया, अल्लाह तेरे फैसले पे मैं राजी हूं, अल्लाह ने तूने मुझे इसी का हकदार समझा है, चाहे परेशानी तकलीफ गम बीमारी रिश्तेदार व करीब का इंतकाल कुछ भी हो, तिजारत में घाटा कारोबार में नुकसान परेशानी है, अपनों के परायों के तकलीफ है, सब में क्या करो, अल्लाह मेरे तकदीर में तूने ये लिखा है, अल्लाह मेरे तकदीर के बारे में दुआ कीजिए। दुआ करते रहे फिर भी वही मिला, तो समझ लीजिए कि दुआ के बाद जो अल्लाह ये तेरा फैसला और तेरे फैसले पे मैं राजी हूं, तो हमारा नफ्स नफ्स मुतमइन्ना हो जाएगा। और जब मुतमइन्ना हो जाए, मौत के वक्त में अल्लाह ताला आपको फरिश्ते के जरिए से खुशखबरी देगा, या नफ्स मुतमइन्ना, या अय्यतुह नफ्स मुतमइन्ना इरजी, आजा आजा आजा, तूने बहुत तकलीफें झेल लिया है और अपने इस नफ्स को तूने कुचला है और इसके साथ मुजाहदा फाइट किया है, आज आजा तू जन्नत में दाखिल हो जा, निकोकारों के साथ आजा। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला हम सबको अपने नफ्स को नफ्स मुतमइन्ना बनाने की तौफीक अता फरमाए, नफ्स के इन आदाब और इन हुकूक का ख्याल रखें और नफ्स के शुरू से महफूज रहें। आमीन वाखर दवा अलहमदिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुभानक अल्लाहुम्मा हमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम।